दोस्तों नमस्कार। मैं डॉक्टर अनीस अहमद मंसूरी, होम्योपैथिक कंसल्टेंट, आपके अपने यूट्यूब चैनल रश्मिन होम्योपैथी में आपका स्वागत करता हूं। अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल में पहली बार आए हैं तो इसको लाइक करें और सब्सक्राइब करें। अगर आप सुबह सो के उठने के बाद आपको लगातार छींकें आती है, दिन भर सर्दी की समस्या बनी रहती है, दिन भर छींक से परेशान रहते हैं, तो कुछ होम्योपैथी मेडिसिन बताऊंगा मैं आपको, जिसका सेवन करने से कुछ ही दिनों बाद आपकी सर्दी की समस्या और छींक की समस्या समाप्त हो जाएगी। तो पहली होम्योपैथिक मेडिसिन है सेवाडेला 200 पोटेंसी में। इसको आपको सुबह शाम 2-2 बूंद कुछ दिनों तक लेना है। दूसरी होम्योपैथिक मेडिसिन है पोथास मदर टिंचर। इसको आपको आधा कप पानी में डाल के सुबह शाम कुछ दिनों तक लेना है। इसको पीने से आपकी समस्या कुछ दिनों बाद समाप्त हो जाएगी।